फूल सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं होते, ये हमारी जिंदगी को बेहतर बनाते हैं। फूल स्ट्रेस कम करते हैं, उनका खुशबू दिमाग को शांत करती है। घर में फूल रखने से पॉजिटिविटी बढ़ती है और मूड फ्रेश रहता है। कुछ फूल जैसे गुलाब और चमेली स्किन और हेल्थ के लिए भी फायदेमंद होते हैं। फूल एनवायरनमेंट को भी क्लीन रखते हैं और हमें फ्रेश ऑक्सीजन देते हैं। तो आज से सिर्फ देखो मत, अपनी जिंदगी में फूलों को जगह दो। फॉलो करो और ऐसे ही नॉलेज वाले वीडियोस के लिए।